So hello friends, welcome back to my YouTube channel मेडिकल हेल्थ गुरु, मेडिकल हेल्थ गुरु। आज का हमारा यह वीडियो अस्थकिंत टैबलेट पर रहने वाला है, जिसमें हम इस टैबलेट के उपयोग, यूजेस, डोज, सावधानी, प्रिकॉशंस तथा साइड इफेक्ट्स के बारे में जानेंगे। उपयोग, यूजेस। अस्थकिंत टैबलेट का उपयोग बलगम वाली खांसी, वेट कॉफ के इलाज में किया जाता है। यह टैबलेट फेफड़ों, श्वास नली और नाक में जमे गाढ़े बलगम को पतला बनाकर उन्हें शरीर से बाहर निकालने में सहायता करती है, जिससे चेस्ट हैवीनेस, ब्रोंकाइटिस और सांस लेने में तकलीफ से राहत मिलती है। कॉम्पोजिशन। अस्थकिंत टैबलेट में निम्नलिखित तत्व पाए जाते हैं: *guaifenesin, *terbutaline sulfate, *bromhexine hydrochloride. उपयोग, एक चेस्ट कंजेशन छाती में जमे बलगम को कम करके चेस्ट हैवीनेस को ठीक करना। 2 प्रोडक्टिव कॉफ, यह बलगम को पतला बनाती है, जिससे खांसने के साथ उसे शरीर से बाहर निकाला जा सके। 3 हेल्प इन रेस्पिरेशन, ब्रोंकाइटिस या अस्थमा से राहत दिलाती है तथा श्वास नली को साफ रास्ता, क्लियर पाथवे प्रदान करती है। 4 क्लियर पाथवे या एयरवे, इसमें मौजूद ब्रोमहेक्साइन बलगम को पतला करता है, ग्वेफनेसिन बलगम को बाहर निकालता है और टर्ब्यूटलाइन वायुमार्ग को फैलाता, डायलेट है। डोज। इसकी खुराक डॉक्टर के परामर्श से मरीज की स्थिति, पेशेंट कंडीशन के अनुसार दी जाती है। सावधानियां, प्रिकॉशंस। उपयोग से पूर्व डॉक्टर का पर्चा, डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन जरूर फॉलो करें। डॉक्टर द्वारा निर्धारित डोज से अधिक डोज का उपयोग न करें। साइड इफेक्ट्स। इसके कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे जी मिचलाना या उल्टी, नोसिया और वॉमिटिंग, दस्त, डायरिया, अपच, इंडिजेशन, सिर दर्द, हेडेक, चक्कर आना, वर्टिगो, दिल की धड़कन तेज होना, टैकीकार्डिया। इस वीडियो का उद्देश्य आपकी जानकारी बढ़ाना है, न कि आपको खुद से दवा लेने की सलाह देना, नॉट फॉर सेल्फ मेडिकेशन। किसी भी क्रीम या दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर से परामर्श जरूर लें। जानकारी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।